तन मन धन चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें, जिससे आप पाएंगे सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन। हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल तन मन धन में। दोस्तों, आज मैं हाजिर हूं एक नए रिव्यू वीडियो के साथ, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में मैंने लिए हैं लॉरियल के 3 प्रोडक्ट। सबसे पहला प्रोडक्ट है दोस्तों लॉरियल पेरिस का टोटल रिपेयर 5 एडवांस रिपेयरिंग शैम्पू। दूसरा प्रोडक्ट है दोस्तों ये टोटल रिपेयर 5 एडवांस रिपेयरिंग कंडीशनर। और थर्ड वाला है टोटल रिपेयर 5 स्मूथिंग एंड रिपेयरिंग सीरम। दोस्तों, ये तीनों ही बहुत अच्छे प्रोडक्ट हैं। इनका ऐड आपने टीवी पे देखा भी होगा और ऐश्वर्या राय इसकी ब्रांड एम्बेसडर है। दोस्तों, ये प्रोडक्ट किस प्रकार आपकी हेल्प करते हैं बालों की केयर करने में, उन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें ताकि कोई भी जानकारी आपसे छूट न जाए। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस एडवांस रिपेयरिंग शैम्पू की। दोस्तों, इसके अगर प्राइस की बात की जाए तो ये 135 रुपीज़ का मार्केट में आसानी से आपको मिलने वाला प्रोडक्ट है। किसी भी मेडिकल स्टोर या फिर कॉस्मेटिक स्टोर पे आपको मिल जाएगा। इसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, 3 साल तक इसकी लाइफ रहती है, ये ख़राब होता नहीं है। और दोस्तों, ये शैम्पू 5 तरह से आपके बालों की केयर करता है। एक तो ये आपको हेयर फॉल से आपको मुक्ति दे देगा, यानी आपके जितने भी हेयरफॉल होते हैं, बाल झड़ते हैं, वो एक कम कर देता है। इसके अलावा बालों की ड्राइनेस को हटाता है। 2 मुँहे बालों पर भी अच्छा काम करता है। और जो पॉल्यूशन से जो हमारे बाल रफ हो गए हैं, डल हो गए हैं, उनको भी ये रिपेयर करने का काम करता है। दोस्तों, ये शैम्पू वाइट कलर का है और क्रीमी टेक्सचर के साथ आता है। इस शैम्पू के साथ आपको इस कंडीशनर का यूज़ करना चाहिए, जिसका नाम सेम ही है, टोटल रिपेयर 5 एडवांस रिपेयरिंग कंडीशनर। दोस्तों, इसका भी वही काम है कि ये कंडीशनर हेल्प करेगा इस शैम्पू के साथ, ताकि आपको कुछ जल्दी ही इसका रिजल्ट मिल जाए। अगर इस कंडीशनर की बात की जाए तो दोस्तों, ये आपको 185 रुपीज़ में मार्केट में मिल जाएगा। इसकी भी लाइफ 3 साल तक रहती है और इसकी क्वांटिटी देखी जाए तो ये भी 175 ml इसकी क्वांटिटी है। दोस्तों, ये आपके बालों को सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है, जिससे कि बाल कम उलझते हैं और जिससे कि हेयर फॉल भी कम हो जाता है। इस तरह ये शैम्पू और ये कंडीशनर दोनों आपके बालों पे बहुत ही अच्छा इम्पैक्ट छोड़ते हैं और ये बालों की जड़ों से लेकर आपकी जो स्कैल्प होती है, खोपड़ी की परत, ऊपर की त्वचा, उनकी अच्छे से देखभाल करते हैं, अच्छे से सफाई करते हैं, जिससे कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो नहीं पाती और ये आपको बहुत ही बालों को अच्छा पोषण प्रदान करते हैं। तो ये बात हो गई इन दोनों की। अब बात करते हैं इस सीरम की। दोस्तों, ये है लॉरियल पेरिस का टोटल रिपेयर 5 स्मूथिंग एंड रिपेयरिंग सीरम। अगर इसके प्राइस की बात करें तो दोस्तों, ये आपको 150 रुपीज़ में मिल जाएगा। 40 ml यानी 40 ml का ये इसकी नेट वॉल्यूम है, क्वांटिटी है। इसको मैं आपको ओपन करके बता देता हूँ। ये देखिए, कुछ इस टाइप का ये आपको सीरम मिलता है। और दोस्तों, ये सीरम आपके लिए कैसे फ़ायदेमंद है वो आपको बता देता हूँ कि इस सीरम में आपको सेरामाइड और यूवी फिल्टर इसमें है। सेरामाइड दोस्तों बालों को स्ट्रॉन्गर बनाती है और यूवी फिल्टरेशन की हानिकारक जो हार्मफुल रेस होती है, उनसे बालों को प्रोटेक्ट करती है। इसके अलावा ये सीरम पोल्यूशन से होने वाले नुकसान से आपके बालों को रिपेयर करता है, जिससे कि आपके बाल ज़्यादा स्मूथ, सिल्की और शाइनी हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आप इन तीनों का कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलने की संभावना ज़्यादा है। इसके अलावा अगर आप सीरम नहीं लगाएंगे तो भी ये 2 शैम्पू और कंडीशनर लगाया तो भी आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। अगर आपको कुछ ज़्यादा ही रिजल्ट अच्छे चाहिए तो आप इसके साथ इस सीरम का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा एक और चीज़ भी है दोस्तों, जो मेरे पास मुझे अवेलेबल नहीं हो पाई थी लोकल मार्केट में, वो था इसका ये मास्क। ये देखिए आप, एक ये मास्क भी आता है जो बालों के लिए बहुत अच्छा रहता है, तो वो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। टोटल ये 4 चीज़ों का पूरा सेट है।
तो ये था दोस्तों आज का मेरा वीडियो इस लॉरियल टोटल 5 शैम्पू कंडीशनर सीरम के बारे में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे आप लाइक कीजिए और ज़रूर लाइक कीजिए ताकि ये मेरा वीडियो और लोगों को भी जाए, उनको भी पता चले। आप शेयर कीजिए ताकि मैं आगे और भी ऐसे वीडियो लाऊं, लोगों को पता चले। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई सवाल है, कोई आप दुविधा में हैं, कुछ आपको पता नहीं चल रहा, तो आप मेरे से पूछिए। मैं कोशिश करूँगा बेस्ट से बेस्ट आपको मैं सलाह दूँ, आपको आंसर दूँ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलता हूँ बहुत सारी दूसरी वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।